हेलो हेलो एंड वेलकम टू जॉब्स अड्डा। वेलकम बैक। बेटा आपको ये जान के बहुत खुशी होगी और आपके अंदर एक नया जोश आ रहा होगा कि आप में से जेकेएसएसबी ने कुछ वैकेंसीज का जो टाइपिंग है वो निकाल दिया है, जिसमें ये आप जेकेएसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट आप देख रहे होंगे। यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड जो है टाइपिंग टेस्ट जो जूनियर असिस्टेंट का और कंप्यूटर असिस्टेंट का, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर का, इन सब का टाइपिंग टेस्ट की ये डेट जो है आपके सामने है, जो मैं आपको तो क्या बताऊं, आपको दिख ही रहा है। मैं इसको एक बार हाईलाइट कर देता हूं। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, इसकी तैयारी करो। जो भी बच्चा हमारे पेड कोर्स में या फ्री में है, सभी डट के तैयारी करो। सिलेबस अब मैं डालने वाला हूं, एमसीक्यूज भी, और एक खुशखबरी आपके लिए, एक तो फ्री वर्कशॉप के लिए जो आप बच्चों को याद करवाई जाएगी। उसके अलावा बेटा एक सर हैं जिनके बारे में मैं यहां से आपको पढ़ के बताता हूं। ये अभी एट प्रेजेंट सेक्रेटरीट में, सिविल सेक्रेटरीट जेएंडके में टॉपर की हैसियत पे काम करते हैं। ये पूरे जम्मू कश्मीर में नंबर 1 टाइपिंग है, इनकी टॉप रैंक रहा है, फर्स्ट, और वो भी 3 बार, 2016 में, 2017 में, 2018 में और 2020 में टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट 2018 और टेक्निकल डिपार्टमेंट 2020 में ये टॉपर रहे हैं। मैं कल इनका लाइव सेशन लाऊंगा। ये आप सब बच्चों को गाइड करेंगे कि कैसे आपकी टाइपिंग कुछ ही दिनों में बहुत अच्छी हो जाएगी। इनमें से तो पहले तो मैं प्रे करूंगा कि जो बच्चे इस रैंक में आ जाते हैं उनका जल्दी से हो जाए, और उसके बाद जो भी बच्चे आइंदा आने के लिए तैयारी कर रहे हैं वो इन सर से मिलिएगा। लाइव आना है, आपको लाइव आना है सभी बच्चों को। तो आपको सर बताएंगे कैसे आपको टॉपर लेना है, कैसे टाइपिंग करनी है, कीबोर्ड पे टाइपिंग कैसे करनी है, या मशीन पे टाइपिंग, मशीन पे कैसे टाइपिंग करनी है, कौन सी उंगली के साथ कौन सा लेटर प्रेस करना है। तो ये डिटेल आप सर से बात कीजिएगा। बस यही मुझे आप बच्चों को खुशखबरी देनी थी। मेरी तरफ से जितना भी जॉब अड्डा के प्लेटफॉर्म से जितना भी हो सकता है वो मैं आपके लिए कर रहा हूं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी दिए हैं, उनका सीरीज भी मैं आपके लिए ला रहा हूं, डेली 5-5 क्वेश्चनों का। तो पूरी तैयारी की जाएगी। और एक खास बात, अगर आप तो पहले नवंबर के अंदर ही रखो कि आपका अकाउंट असिस्टेंट और एसआई का पेपर होगा, ये मत दिमाग में रखना कि पोस्टपोन होगा। हम अलग से क्रैश कोर्स ऑफलाइन कर रहे हैं जिसमें आप सिर्फ अकाउंटेंसी पढ़ सकते हो, सिर्फ स्टैट पढ़ सकते हो, कोऑपरेटिव के लिए सिर्फ कोऑपरेटिव पढ़ सकते हो। तो इंडिविजुअल सब्जेक्ट के लिए भी आप बच्चों के लिए हमने वो सुविधा रखी है, आप सिर्फ एक सब्जेक्ट पढ़ के जा सकते हो। बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में, जितने रुपए की बाजार से एक नॉमिनल चप्पल आ सकती है उतनी फी में आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट पढ़ के जा सकते हैं, ताकि इस बार आपकी सिलेक्शन 110% हो। तो अभी हमारे नंबर पे कॉल करें अगर आपको कोई भी ऐसी हेल्प चाहिए। 7006845597, इस नंबर पे आप बच्चे कॉल कर लें और कुछ भी आपको हमारी तरफ से जो हेल्प चाहिए वो लें और डट के तैयारी करें। कल लाइव सेशन में आना बिल्कुल ना भूलिएगा। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।